वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कौन और कहाँ से? जी मैं ब्रेडफोर्ड बोल रही हूँ। ब्रेडफोर्ड से। जी नाम क्या है? जी जी मैं ब्रेडफोर्ड बोल रही हूँ। मेरे दो सवाल, एक मेरी बेटी का, एक मेरा सवाल है। जी फरमाइए। जी मेरे बेटे के जो है ना, उसको काम नहीं जाता ना, फ्लू बहुत ज्यादा रहता है ऐसा। अच्छा, बेटे की उम्र कितनी है? बेटे की उम्र माशाल्लाह 3 साल नहीं गया, 30 साल का। 30 साल के। अच्छा, जी शादीशुदा है? तो उसको थायराइड भी है ना, तो फ्लू जाता ही नहीं, चीखे बहुत ज्यादा मारता है। ठीक है। अच्छा ये बताएं कि वजन कितना है उनका? उनका वजन तो नहीं पता, लेकिन वजन होगा उनका माशाल्लाह 55 ग्राम होगा। अच्छा, हमेशा रेशे की शिकायत रहती है? नजला उनका बाहर बहता रहता है या नहीं बहता? चीखे नजला नहीं इनका बात बहता ना, चीखे बहुत ज्यादा मारता है। अच्छा, अब उसके लिए नुस्खा नोट कर लें। इसके लिए एक तो इनको आप जो है स्टीम दे, यानी कि उसमें लौंग तकरीबन 8 से 10 लौंग डालें पानी के अंदर, उस पानी को अच्छी तरीके से उबालें, उस पानी की स्टीम लें, इनको एक तो स्टीम दिलवाएं। एक काम ये करें। दूसरा काम आप ये करें, स्टीम ऐसे वक्त में दिलाएं जो बिल्कुल बेड टाइम होगा उस वक्त, और उसके बाद जो है बाहर घूमना नहीं है, उसके बाद बाहर ठंडी हवा नहीं लगानी है, मुंह लपेट कर बस सो जाना है। एक काम। दूसरा काम ये करना है कि जो मैंने नुस्खा भी इनको ब्रीथिंग के लिए बताया था पहले कॉलर को, आप भी वो इस्तेमाल करवाएं इनको। यानी ये नुस्खा अल्हम्दुलिल्लाह पूरे यूके यूरोप के अंदर ये अस्थमा की बीमारी, सांस की बीमारी ये बहुत ज्यादा है, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो नुस्खा ये सब के सब इस्तेमाल कर सकते हैं जिनको शुगर नहीं है। यानी कि सौंफ 1 चम्मच, और सॉरी यानी कि अदरक का जूस 1 चम्मच, कलौंजी का तेल 1 चम्मच, और अदरक और शहद जो है वो 1 चम्मच, सुबह के वक्त में भी और रात के वक्त में भी। और जो कावा मैंने बताया वो आप भी इस्तेमाल करवाएं इनको। आप ये देखेंगी कि इंशाल्लाह इनके छींकों की प्रॉब्लम भी खत्म हो जाएगी। इसके साथ साथ अगर छींकें बहुत ज्यादा आती हैं तो उसका बेहतरीन तरीका दूसरा ये है कि बर्दाश्त कर सके तो कलौंजी का तेल एक ड्रॉपर में डाल दें, तो आहिस्ता आहिस्ता एक कतरा नाक में डालें, एक में डालें, एक दूसरे में डालें, आहिस्ता आहिस्ता ये जो पाबंदी अगर करना शुरू कर देंगे तो इंशाल्लाह आप ये देखेंगी कि इनकी ये छींकों की प्रॉब्लम और सारी जो है नज़ले की शिकायत इंशाल्लाह खत्म हो जाएगी आहिस्ता आहिस्ता। ठीक है, बहुत शुक्रिया।